رسوله मदहू वनसली वन रसूल नबील करकरीम अम्माबाद फ़ाउज मिनशतर रजीम बसम रहीम आज हम इंशाल्लाह तेईसवें पारे के अहम मज़ामीन के हवाले से गुफ्तु करेंगे तेईसवें पारे में भी सरा यासीन जिसका आगाज बाईसवें में हो चुका उसी के ही मज़ामीन आगे चल रहे हैं रब कायन ने एक दफा फिर इस बात का जिक्र किया कि कायनात का सारा का सारा निज़ाम भले वो सूरज है भले वो चांद हैं ये दीगर सितारे और स्यारे हैं वो रब कायनात के हुक्म से उसके अमर से अपने अपने मदार के अंदर गर्दिश कर रहे हैं फरमाया सूरज की ये मजाल नहीं कि अपने मदार से निकलकर चांद को जाके पकड़ ले और न चांद की मजाल है कि अपने मदार से निकल कर किसी और रस्ते पर चल पड़े ये सब उस अजीज गालिब और कादर वाले रब कुदरत का निज़ाम है कि हर चीज जो है कुल्लफी फलक यस बहून हर शय कायनात की अपने अपने मदार पर गर्दिश कर रही है और यहां मैं ये भी कहना चाहूंगा कि इससे पहले इंसानी दानिश कभी किसी चीज को कहती थी कि फलां साके है तो फ़लां चीज उसके गिर्द गर्दिश कर रही है फलां ये है फलां ये है मगर ये तसवर कुरान ने दिया कि कायना की हर शे एक मखसूस दायरे के अंदर और मखसूस मदार पर गर्दिश के अंदर है फिर अब कायनात ने क्यामत का जिक्र किया सूर फूके जाने का जिक्र किया कि क्यामत का आगाज इस तरह होगा कि पहला सूर फूका जाएगा रूए जमीन पर जो भी जी जान चीज़ होगी जी रू चीज़ होगी सब पर मोत तारी हो जाएगी और फिर एक मदद के बाद फिर दूसरा सूर फूँका जाएगा उससे जो क्यामत के दिन तक और हजरत आदम की तख्लीक के बाद से जिन जिन पर मौत आई थी वो सारे के सारे फिर खड़े हो जाएंगे और अब की बारगाह में पेश किए जाएंगे और वो मालिक योम द्दीन फिर उनके दरमियान फैसला करेगा और फिर यहाँ पर फरमाया कि दुनिया में इंसान जब अदल करते हैं तो अदल के जबते पूरे नहीं होते अदल के पैमाने पूरे नहीं होते कभी सबूत की कमी होती है कभी गवाह नहीं मिलते मिलते हैं तो झूठ बोलने वाले होते हैं कभी जज की अपनी अकलो दानिश और फरासत साथ नहीं देती कई वजूहत होती हैं जिसके बिना पे इंसाफ नहीं मिल पाता मगर क्यामत का दिन वो होगा जब एक इंसान के जर्रा बराबर अमल को भी नामया माल में तोला जाएगा और अब की बारगाह से कोई चीज छुपी हुई नहीं रहेगी जहां तक गवाहों का ताल्लुक है रब्बे कायनात फरमाते हैं कि उस दिन हम लोगों के मुंह पर मुहर लगा देंगे और हम उनके हाथों उनके जिसम के दीगर आजा को हुक्म देंगे कि तुम खुद बोलो और बताओ कि ये जो तुम्हारा मालिक था इंसान तुमसे क्या काम लिया करता था और उस दिन हाथ बोल के बताएंगे ये हमें कैसे यूज़ करता था उस दिन पाँव बताएँगे हमें कहाँ कहाँ लेके जाता था और इंसान हक का बक्का रह जाएगा कि मेरा वजूद आज मेरे खिलाफ गवाह बन चुका है हकीकत यह है कि हमारा वजूद हमारा नहीं है उस रब कायनाज की अता है जो उसने हमें दिया है इसलिए अपने मालिक से वफा करेगा और गवाही देगा फिर रब कायनात ने इस बात का जिक्र फरमाया कि बास बादल मौत के हवाले से जो इतराज किया करते थे और कई मुशरक तो ऐसा वाक्य हुआ कि किसी पुरानी कब्र से हड्डी लेकर आ गए और कहा कह मोहम्मद वसल्लम आप कहते हैं कि ये जिंदा हो जाएंगी इन्हें कौन जिंदा करेगा रब कायनात ने फरमाया कुल आए हबीब इनसे कह दो इनको वही रब जिंदा करेगा जिसने पहले इनको वजूद बख्शा था किसी चीज को बगैर मिसाल के पहले वजूद देना एक मुश्किल काम हो सकता है लेकिन जब वो एक दफा बन चुकी है फिर उसकी कॉपी तैयार करना और दोबारा वजूद देना इसमें कोई मुश्किल नहीं है फरमाया वो रब जिसने पहले किसी मिसाल के बगैर पैदा किया वह अभी पैदा करेगा और उसकी शान कुदरत का आलम तो यह है कि वह जब कोई काम करने का इरादा करता है वह कहता है कौन हो जा बस उसके हो जा कहने की देर होती है कि काम होना शुरू हो जाता है जब वो अरवाह को और क्यामत के दिन अज शाम को खड़ा होने का हुक्म देगा बस उसका एक अमर होगा कि मेरे सामने पेश हो जाओ और हमारे जिसम के ज़र्रात भले कायरत में कहाँ कहाँ बिखरे होंगे सब यकजा होंगे और एक जिंदा इंसान की शक्ल में रब के हजूर पेश हो जाएँगे इसके बाद सुरह साफ का बयान होता है मक्की सूरत है इसमें भी सबसे पहले जन्नत में जो अहले जन्नत हैं उनके अहवाल का जिक्र है कि जो मुखलसन हैं जो नेकोकार हैं जिन्होंने अपने आप को शैतान के शर से और उसकी जो दाव हैं उनसे अपने आप को बचा के रखा रब कायनात उनको इनाम में जन्नत देगा जहां उनके लिए एक मुतन मालूम रोजी उनके लिए रब ने तैयार करके रखी है मेवे हैं फल हैं रब कायनात की जानब से और सबसे बढ़कर यह है कि इज्जत दी जाएगी उनको ऐसा भी तो हो सकता है ना कि आप किसी को रोटी दो मगर रोटी देकर आप उसको ओए कह के पुकारो या एक ऐसे अंदाज में डील करो जिसमें उसकी इज्जत ना हो मैं नहीं ये सब कुछ मिलेगा और उसको इस अंदाज से मिलेगा कि जैसे खुद जन्नत का वो मालिक है और उसके अंदर उसको बादशाहाना इख्तियारत हासिल है वहां पर एक इज्जत के साथ दिया जाएगा और कुरान जिक्र करता है वहां तो मलाइका भी आते जाते अहले जन्नत को सलाम करते होंगे और ख़ुद रब की जानिब से भी हदीस पाक के मुताबिक जुमा के दिन रब्बे कायनात भी अहले जन्नत से खिताब करेगा और उनको अपना दीदार करवाएगा और उनसे पूछेगा तुम्हें कुछ और तो नहीं चाहिए और अब की बारगाह से भी अहिल जन्नत को सलाम होगा फिर फरमाया वो अपने तख्तों पर जन्नत के अंदर उनके लिए तख्त लगे होंगे आमने सामने उनके दोस्त उनके घर वाले उनके संगत वाले बैठे होंगे अहल जन्नत आमने सामने बैठकर कर तख्तों पर बैठ के बातें करेंगे उनके दरमियान सफेद रंग की लजीज किस्म की शराब का दौर चलेगा ऐसी शराब जो ना सर में दर्द डालेगी ना दिमाग को बहकाएगी बल्कि वह शराब तहूर होगी और कासरात तो तरफ आंखें नीची रखने वाली बाशरम और बाहया उनकी अजवाज और हूरें उनकी खिदमत के लिए वहां पर हाजिर होंगी यह उनका मकाम होगा जो अल्लाह ताला अहले ईमान मुखलसन मुमिन को जन्नत में अता फरमाएगा और इसके बरक्स जो मुनकर आखरत है उसका भी जिक्र दरमियान में आया कि अहल जन्नत जब जन्नत में बैठे होंगे वहां पर एक जन्नती कहेगा कि मेरा एक दोस्त था दुनिया में वो मुझे कहा करता था कि आखिरत क्या चीज है कब आएगी सब कुछ दुनिया है खाओ पियो मौज करो जो करना है करो मैं उसको रोकता था कि नहीं हम रब पर ईमान रखने वाले लोग हैं और फिर अपने साथियों से कहता है तुम्हें तो बताऊं वो आज किस हाल में है और उनके सामने से पर्दा उठेगा और वो जहन्नम के वस्त में वो शख्स वहां पर अजाब के अंदर मुतला नजर आएगा और वो कहेंगे देखो शुक्र अल्लाह का मैं इसके रस्ते पर नहीं चला वगर आज मेरा भी ये हाल होता एक चीज यहां से यह भी जाहिर होती है हले जन्नत जब जन्नत में चले जाएंगे तो फासले खत्म हो जाएंगे अगर हम अहादीत की रोशनी में देखें तो जन्नत और जहनम एक दूसरे के अपोजिट करोड़ा मील और कोई अंदाजा नहीं है सिर्फ मैं सिर्फ एक इजहार कर रहा हूँ अल्फाज के जरिए ताकि पता लगे कितना दूर होंगे वो मगर वो बेानतहा फासले पर होंगे लेकिन जन्नत वाले जब चाहेंगे वहां बैठकर ना सिर्फ उनको देखेंगे बल्कि उनसे बातचीत भी करेंगे और उनकी गुफ्तगु भी सुनेंगे फिर इसके बाद सुन साफात में जो बड़ा अहम वाक्य जिसको कोट करना चाहता हूँ वो हजरत इस्माईसम का है, जिनके वाले है कि जिनके वालद मोहतरम इब्राहिम ख्वाब देखते हैं क्या बेटा और ख्वाब देख कर बेटे को जिक्र करते हैं कि या बुनैया ए मेरे बेटे मैं ख्वाब में देख रहा हूँ मैं आपको जिबा कर रहा हूँ अल्लाह के हुक्म पर आप बताइए क्या राय है आपकी और कुर्बान जाए उस बेटे की अजमत पर जो अपने वालद से यह कहता है कि अब्बा जान अगर ये मेरे रब का हुक्म है तो फिर आप जो रब का हुक्म है उसे बजा लाइए और इन श्ला अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और कुरान कहता है बाप बेटा दोनों तैयार होकर निकले और ये जो मकाम मीना है जहां हाज आज हाजी कुर्बानियां देते हैं उस मकाम पर पहुंचकर कुरान कहते वबीन पेशानी के बल इब्राहिम बेटे को लिटा देते हैं और अपनी छुरी उसकी गर्दन पर चला देते हैं रब कायन की बारगाह से आवाज आती है इब्राहिम बस करो कद सद्दक्रो रोया आपने जो ख्वाब देखा था आपने सच कर दिखाया है कजाल कर नईजलमोसन नेकोकारों को हम बड़ा अज़र अजराम देते हैं जन्नत से मीढ़ा लाया गया और सलाम के बदले में उसको कुर्बान कर दिया गया और सुन्नत इब्राहिमी की रोशनी में क्या मत आने वाले मुसलमानों के लिए फिर जानवर की कुर्बानी को वाजिब करार दे दिया गया इसके बाद सूर्य स्वाद का आगाज होता है सूर्य स्वाद में आगाज कुफार मक्का के इस ऐतराज़ से होता है वह कहा करते थे कि पहला इतराज तो उनको यह था जिसका जाबा जिक्रया कि अल्लाह पाक ने रिसालत के लिए किसी इंसान को क्यों मुंतब कर लिया कोई मलाइका होने चाहिए थे कुरान उसका जवाब दे चुका अगर जमीन पर मलाइका बसते होते हम रसूल भी फरिश्तों में से भेजते अब अगर हम रसूल फरिश्तों में से भेज दें अगर वो अपनी असल शक्ल फरिश्ते में रहेगा तो किसी को नजर नहीं आएगा अगर वह इंसान बन के आएगा लोग फिर कहेंगे ये इंसान है फरिश्ता नहीं है फरमाया अब जब हजूर सलाम को उन्होंने देखा था अब उन्होंने फिर ये किया, अगर ख़ुदा ने किसी इंसान को रसूल बनाना ही था तो फिर मक्का और ताइफ की वादियों के जो बड़े सरदार हैं उनको बना दिया होता कि जिनके पले माल और दौलत भी है जिनके बड़ा जिनके साथ उनके बड़े मावन हैं उनके जत्थे हैं उनकी बड़ी ताकत है रब कायन यहाँ उनसे एक बात पूछते हैं फरमाते हैं कि यह रहमत जो है ये नबोवत मेरी रहमत है किसी को नबी बनाना मेरा इनाम है रब रब उनसे सवाल करते हैं ये जो मेरी रहमत है मेरे इनाम हैं इनके मालिक मैं हूँ या तुम हो ये जो खजाने मेरे हैं इनके तुम कब से मालिक बन गए हो ये मेरी रहमत है मैं जिसपे करना चाहूँ ये मेरा इनाम है मैं जिसको देना चाहूँ ये मेरी करम नवाजी है मैं जिसपे करना चाहूँ और ये मैंने यतीम मक्का हज़रत आमिना के लाल और अब्दुल्ला के बेटे को मंतब किया है यह मेरी रहमत उसका इजहार है इसलिए किसी को तनकीद का इस पर कोई हक नहीं है फिर हजरत दाऊद का जिक्र होता है तस्वी हाथ का जिक्र हम पहले कर चुके यहां एक खास वाक्य बयान होता है कि एक मरतबा वो अपनी इबादत गाह में रब की इबादत में मसरूफ थे कि दो शख्स दीवार फलांग कर उनकी गाह के अंदर आ गए आप थोड़े से घबरा कर परेशान हो गए कि इस तरह आने का क्या अंदाज और स्लूब है बाहर उन्होंने कहा घबराए नहीं हमारा आपस में झगड़ा था हम उसका फैसला कराने आए और झगड़े का जिक्र किया उन्होंने कहा कि यह शख्स है इसके पास निन्यानवे दुम्बियां हैं और दूसरे के पास सिर्फ एक दुम्बी है अब यह निन्यानवे वाला कहता है कि ये एक भी मुझे दे दी जाए ताकि मेरे पास पूरी सौ हो जाए और एक वाला कहता है कि नहीं ये मेरे पास एक ही है मेरे पास ये एक रहने दो और साथ ही वो कहता है वो जो निन्यानवे वाला है वो बात बड़े रोप से करता है और लाजवाब कर देता है आगे से दाऊद सलाम ने जब ये वाक्य सुना फरमाया वो तो बड़ा ालिम इंसान है उसके पास निन्यावे दुमबियाँ हैं और वो एक दूसरे की बर्दाश्त नहीं कर रहा है और फरमाया ये जो अक्सर मालदार लोग और आपस में जो शरीक कार लोग होते हैं पार्टनरशिप करने वाले लोग होते हैं अब यह कुरानी बयान है फरमाया अक्सर ये लोग जो होते हैं इनके मामला दुरुस्त नहीं होते सिवाय उनके जो सही माने में मोमिन और अमल साले करने वाले होते हैं फिर फरमाया कि तू ज्यादी कर रहा है तू तो उसकी एक भी लेना चाहता है हालांकि खुदा ने तो जनानवे दी हुई हैं यहाँ पर कुरान कहता है कि कोई वाक्य आपको अपना पर्सनल याद आ गया और आपने सोचा कि शायद ये मुझे तब भी करने के लिए ये वाक्य दिखाया गया है वो वाक्य क्या है उसकी कई ताबीरात हैं, तो तफसीलात हैं जिसको तस्वीर की किताब में पढ़ा जा सकता है फिर उसके बाद हजरत अयूब का जिक्र हुआ दो चीज़ों का अल्लाह तला कंपेरेटिव जिक्र कर रहे हैं एक तरफ हज़रत सलमान और दाऊद जिनको बादशाहत दी गई जिनको दुनिया जहान की ताकतें दी गई जन्त पिरंद जिनके मुशर किए गए और एक तरफ हजरत अयूब सलाम है जिन्हें रब कायन ने जो पैगम्बर थे मगर इब्तला में डाला आजमाइश में डाला उनकी जायदाद ख़त्म हो गई उनकी आलो औलाद के अंदर को ऐसा मामला हुआ कि वो भी फौत हो गए खानदान और दोस्त अहबाब सारे आपकी ज़ात पर ऐसी बीमारी छा गई कि वो भी साथ छोड़ गए मगर उस हाल में भी आपने रब कायनात की याद को नहीं छोड़ा रब से गाफिल नहीं हुए और रब कायनात की बारगाह से मायूस नहीं हुए बल्कि उसकी बारगाह में इतजा करते रहे रब इन मसनीत दुर्रो अल्लाह मुझे तकलीफ नहीं आछ है वानता रहमीन और तो सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला है रब कायनत हमें यह दिखाना चाहते हैं कि हम अगर चाहें तो किसी को माल और दौलत और बादशाहियाँ देकर आजमाते हैं और अगर चाहें तो फिर किसी को बीमारियाँ तंगियाँ तकलीफ़ें देकर आजमाते हैं और मेरे बंदे वह हैं कि माल की कसरत हो जाए तो शुक्र करके मुझे राजी करते हैं और अगर तकालीफ की इंतहा हो जाए तो सब्र करके और मेरी बारगाह की तरफ रजू करके हजरत अयूब की तरह मुझे राजी करते हैं दोनों हालतें रब की तरफ से हैं और बंदे पर जो हाल भी आए उसे अपने हाल के मुताबिक साबिर और शाकिर रहना चाहिए फिर सूरह जुमर का आगाज होता है सूरह जुमर में अल्लाह पाक ने इंसानों की दो कैटेगरीज बयान की एक वो है जो खुद फरामोश हैं जिन्होंने अपनी जात को अपनी दुनिया में आने के मकसद को भुला डाला और सारा कुछ उन्होंने इस दुनिया को और इसके माल और दौलत को समझा और इसमें अपने आप को फना कर दिया और एक वो है जो खुद शनास है खुद शनास वो है जो अपने आमद के मकसद को पहचान जाए मन आरफा फकत आरफा रब्बा सूफिया कहते हैं कि जिसने अपनी जात को पहचान लिया कि मैं क्या हूं उसने हकीकत अपने खुदा को पहचान लिया फिर अब कायनात फरमाता है के तोहीद और शर्क की मिसाल ऐसे है मिसाल दी गई जो मुहिद होता है अल्लाह को एक मानने वाला तोहीदी उसकी मिसाल और वो शख्स जो मुशरक है उसकी मिसाल रब कायनात ने गुलाम के साथ दी मैं एक किसी का गुलाम नौकर हूँ एक शख्स है वो गुलामी करता है मगर मालिक कई हैं एक मालिक नहीं है उसके कई मालिक हैं और सारे के सारे इंतहाई अखड़ किस्म के हैं और आपस में उनकी मुआफकत नहीं है आपस में उनकी सुलह नहीं है तस्वुर करें कि एक ऐसा गुलाम जिसके कई मालिक हों और वो मालिक जिनकी राय आपस में मिलती ना हो उन कई मालिकों के गुलाम का क्या हाल होता होगा कोई कहता होगा इधर आ जा दूसरा बताओ हो नहीं इधर आ जा एक कहता होगा यह काम करके दूसर आ कर दूसरा कहता होगा नहीं ये काम करके आ एक कहता होगा खड़ा हो जाए कहता बैठ जा वो इंसान जलील होकर रह जाता होगा कई मालिक है किसकी राजी करूं कौन मानेगा कौन नहीं मानेगा और जो मवैद होता है उसकी मिसाल उस गुलाम की है जिसका एक ही मालिक हो और जो इंतहाई रहमदिल भी हो मेहरबान भी हो जो उसके हकूक का ख़्याल भी रखता हो जो जिम्मेदारियाँ भी लेता हो उसके मामला को समझता भी हो कितना काम इससे लेना है किस वक्त लेना है इसकी क्या ज़रूरियात है मैं जो अल्लाह को मानने वाला तोहद वाला है उसकी मिसाल उस शख्स जैसी है जिसका एक ही मालिक है और वह रब कायन है जो गफ़ूर रहीम है जो मेहरबान है जो रहमान रहीम है जो अपने बंदे से सत्र माओ से बढ़कर प्यार करता है वो उसके मामला को जानता है और ला नफसन इल्ला और किसी जान पर वो उतना ही बोझ डालता है जितना उसकी ताकत होती है तो उस शख्स से बढ़कर कौन राहत और आराम में होगा जो अकेले रब की बात करने वाला होगा और उसके मुकाबले में जो बुतपरस्त होगा वो कहेगा बारिश का फला खुदा है नफे का फला खुदा है नुकसान का फला खुदा है इसके लिए उसको राजी करो फला के लिए फलां को राजी करो उसकी जिंदगी उस गुलाम की तरह जहन्नम बन जाएगी जिसके कई आका होंगे दुआ करें रब कायनत हम सबको दीन इस्लाम की तलीमत और ख़ास तौर पर रब कायन की तोहद हजूर की रिसालत और क़्यामत पर ईमान और उस ईमान के मुताबिक अपने अमाल साल को तरतीब देने की तोफ़ी अतः फरमाए और हम सबको कुरने पाक को पढ़ने समझने और इसके पैगाम कोम करने की तोफ़ी दे आमीन व अलैना अल्लाबलाबीना